بآياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل أولئك هم الخاسرون صدق الله العلي العظيم. اے رسول ان کے سامنے اس شخص کا حال بتائیں جس کو ہم نے اپنی آیتیں عطا کی مگر وہ بالکل برہنا ہو گیا, ان آیتوں سے برہنا ہو گیا, پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا یہاں تک کہ اس کو گمراہ کر کے چھوڑا. اگر ہم چاہتے تو اس شخص کو اٹھا بھی سکتے تھے, لیکن اس نے تو زمین کی بستیوں کو اپنے لیے پسند کیا اور وہ اپنی خواہش نفس کے پیچھے پڑ گیا. اس کی مثال تو ایسی ہے جیسے کوئی کتا ہوتا ہے, اس کے اوپر تم لاٹھی اٹھاؤ تب بھی ہانپتا ہے, اس کو تم چھوڑ دو تب بھی ہانپتا ہے. یہ ان اس قوم کی مثال ہے جو ہماری آیتیں چھٹلاتے ہیں. اے نبی, آپ ان کو ان کے تذکرے سنائیں تاکہ یہ کچھ سوچیں. بری مثال ہے ان لوگوں کی جو ہماری آیتوں کو چھٹلاتے ہیں. در حقیقت وہ خود اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں. جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے بس وہی ہدایت پاتا ہے, اور جس کو وہ گمراہ کرتا ہے تو ایسے ہی لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہوتے ہیں. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا, اے نبی آپ ان کو اس شخص کا حال سنائیں جس کو ہم نے اپنی آیات عطا کی. فَانْسَلَخَ مِنْهَا, پھر اس نے ان آیات کو اتار دیا. گزشتہ آیتوں میں آپ نے میثاقِ الست کا تذکرہ سنا, اس سے پچھلی آیات میں بنی اسرائیل کا جو عہد تھا اللہ سے اس کا تذکرہ آپ نے سنا تھا. ہر انسان کے دل میں ایمان کا ایک بیج موجود ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کی پیدائش سے پہلے ہمارے دل میں ایمان کا بیج ڈال دیا ہے. ہم سب جانتے نہیں, زندگی کی مصروفیات میں ہم رہتے ہیں, لیکن وہ ایمان ہمارے اندر پوشیدہ رہتا ہے. اوپر سے ہم اس کو چھپا دیتے ہیں. ہماری مادی لذات, خواہشات, دنیا کی چمک دمک ہماری آنکھیں خیرہ کر دیتی ہے, لیکن دل میں اندر ہمارے ایمان کا چراغ روشن رہتا ہے. قرآن کی آیات بس اس دھول کو ہٹاتی ہے, اس روشنی کو جو ہے, اور زندگی کی جو خواہشات ہیں اور دلچسپیاں ہیں اس ایمان کو ڈھانپ لیتی ہیں. یہ تذکرہ تھا جو پچھلی آیات میں تھا. یہ اس لیے تاکہ آپ شیطان کا مقابلہ کر سکیں. ایک نقش خدا تعالیٰ نے ایمان کا آپ کے دل پہ بنا دیا ہے. سادہ سلیٹ نہیں ہے آپ کا دل, کہ چاہے تو آپ اس پہ اچھا نقش بنا دیں, چاہے تو آپ اس پہ خراب نقش بنا دیں. آپ کے دل کی سلیٹ پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے پہلے سے, جب آپ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. شیطان کے مقابلے میں ایک جیت کا کارڈ آپ کے پاس ہے. شیطان کو آپ کے لکھے ہوئے نام کو مٹانا پڑتا ہے. لکھا ہوا آپ کے اوپر ہے, آپ کے دل پر اللہ کا نام پہلے سے ہے. کلو مولودین یولد والد فی الارض الاسلامیہ. پھر شیطان کے خلاف جنگ میں آپ کے مددگار ہیں خدا کی کتابیں, خدا کے رسول, خدا کی ہدایتیں جو نازل ہوتی رہیں. اب آپ اللہ کے حضور یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اے اللہ ہم تو غافل تھے, ہم جاہل تھے, ہمیں معلوم نہیں تھا ہم شیطان سے کیسے لڑ سکتے تھے, ہم تو کمزور تھے, ناتواں تھے. بے شک آپ ناتواں تھے, لیکن خدا نے آپ کی ناتوانی کے اگینسٹ آپ کو بہت کچھ پریفرنس دے دیا ہے شیطان کے مقابلے. یہ بات تھی جو پچھلی آیات میں تھی کہ انتقلوا یوم القیامۃ انا کنا عن ھذا غافلین. آپ یہ نہیں کہہ سکتے اب قیامت کے دن کہ اللہ ہمیں تو کچھ خبر ہی نہ تھی. ایمان تو تمہارے دل میں موجود تھا, کیا تم اپنے دل کے ایمان سے بھی بے خبر تھے؟ اللہ تعالیٰ تم سے پوچھ سکتا ہے. یاد کرو زندگی میں جب کبھی کوئی گناہ کرنے کے لیے چلتے تھے, تمہارا دل اندر سے تمہیں روکتا نہیں تھا کیا؟ کتنا سمجھاتا تھا تمہارا دل کہ یہ غلط بات ہے, یہ گناہ ہے, اس رک جاؤ. کیوں ایسا ہوتا تھا کہ جب کوئی تم کسی کا حق مارتے تھے تو اندر اندر تم شرمندہ ہو جاتے تھے؟ کون تم کو ڈراتا تھا, کون تمہیں یاد آتا تھا اس وقت؟ وہ اللہ ہی تو تھا, وہ تمہارا ایمان ہی تو تھا. جھوٹ بولتے ہوئے کیوں اٹکتی تھی تمہاری زبان؟ وہ ایمان ہی تو تھا جو تمہارے دل کے اندر تھا. کیوں تمہیں اچھا لگتا تھا کسی کے ساتھ بھلائی کرنا؟ وہ ایمان تھا جو تمہارے دل میں تھا. پھر تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ اللہ ہم بے خبر تھے؟ ایمان تو تمہارے دل میں تھا اور اپنے دل کی حقیقت سے تم بے خبر نہیں تھے, اور تم یہ اچھی طرح جانتے تھے کہ یہ تمہاری خواہشات نفس تھیں جو تمہیں ایمان سے پھیرتی تھیں, جو تمہیں حق سے پھیرتی تھیں.
ये बातें थी जो पिछली आयत में आपने सुनी। अब अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर उन लोगों का अंजाम बयान फरमा रहा है जो अल्लाह की आयत के हामिल होते हुए भी, कुरान के हामिल होते हुए भी, खुदा की किताब के हामिल होते हुए भी मादी लज़्ज़तों, मादी ख्वाहिशों के बदले में कुरान की आयतों का सौदा कर लेते हैं, अल्लाह की आयत का सौदा कर लेते हैं, अपने ईमान के पैसे बना लेते हैं, उनका तज़किरा अल्लाह ताला इन आयत के अंदर फरमा रहा है। वतलु अलैहिम नबा अल्लज़ी आतैनाहु आयातिना, कौन सी चीज है जो आदमी के ईमान को शिकस्त दे देती है, दिल में ईमान का चिराग है लेकिन बुझ जाता है, वो कौन सी हवाएं हैं जो बुझा देती है। आदमी अल्लाह की किताब का हामिल है, कुरान की आयत का हामिल है, खुदा की किताब का नूर उसके दिल में है, कुरान का आलिम है, खुदा की हिदायत उसको मालूम है, फिर क्यों फरोख्त हो जाता है, फिर क्यों बिक जाता है, फिर क्यों हक को हक कहने की जरूरत नहीं रखता, फिर क्यों बातिल को बातिल नहीं कह पाता, क्यों उसके आगे सजदा रेज़ हो जाता है, क्यों बिक जाता है चंद पैसों में, उसका जवाब अल्लाह ताला ने आयत में दे रहा है, एक मिसाल दे रहा है। वतलु अलैहिम नबा अल्लज़ी आतैनाहु आयातिना, ऐ रसूल आप उनको उस शख्स की मिसाल सुनाएं। ये कोई खास शख्स नहीं है, मुफस्सिरीन किराम ने न जाने कितने इसके मुतय्यन किए हैं। ये बनी इसराइल का एक आलिम है जिसका नाम बलाम इब्न बाऊर था, कोई कहता है उमय्या इब्न अबी सल्त था, कोई बहुत से नाम लेते हैं, हर तफसीर में अलग ही नाम मिलता है, लेकिन ये कोई नाम नहीं है, ये कोई आदमी नहीं है, ये तो एक किरदार है, कैरेक्टर है। ये कुरान जब कोई मिसाल बयान की जाती है तो ऐसा एक आदमी बना लिया जाता है समझाने के लिए, फर्जी आदमी जिसमें वो सारी सिफात होती हैं समझाने के लिए, वो कोई आदमी मुतय्यन नहीं होता है। बनी इसराइल की तो पूरी कौम ही बलामी इब्न बाऊर बन चुकी थी, अल्लाह की आयत को फरामोश करने वाली, उसकी आयत को फरोख करने वाली, इसकी एक आदमी की मिसाल देने की जरूरत ही क्या है, इनका तो हर आदमी बलामी इब्न बाऊर है। कुरान करीम किसी खास आलिम का तस्करा नहीं कर रहा है, बनी इसराइल के एक आलिम का तस्करा, ऐसी बात नहीं है। क़यामत तक आने वाले हर उस आलिम का तस्करा है जो अल्लाह की आयत को बेचता फरोख करता है मादी लज़्ज़तों के बारे में, हर उस आदमी का तस्करा है, माजी का कोई बात नहीं है। इस बात को मैं आपको समझा देना चाहता हूं कि ये दुश्मनान इस्लाम की एक बहुत बड़ी साजिश है। कुवैत के अंदर 1986 के अंदर एक कॉन्फ्रेंस हुई तजद्दुद पसंदों की, किस तरह कुरान की ताकत का मुकाबला किया जाए, किस तरह मुसलमानों में सेकुलर अफकार को दाखिल किया जाए, मादी अफकार को दाखिल किया जाए, बाकायदा बहस हुई कुवैत के अंदर, जिसके पूरे खर्च जो है अमरीका की फोर्ड फाउंडेशन ने बर्दाश्त किए, और उसके अंदर मुख्तलिफ स्कॉलर्स ने जो मुख्तलिफ ख्यालात रखे, उसमें एक ख्याल ये था कि कुरान का कालिब हासिल किया जाए और उसमें अपने ख्यालात भरे जाए, कुरान से अल्फाज लिए जाएं, उसमें अपनी बात भरी जाए। ये उसके अंदर एक बात उन्होंने कही कि कुरान का मुकाबला नहीं किया जा सकता है, कुरान के सामने नहीं आया जा सकता। तो उसमें एक साहब ने यह बात कही कि कुरान से पीछा छुड़ाने की एक तदबीर यह है कि शान नुज़ूल पर बहुत ज्यादा जोर दिया जाए। दुश्मनान इस्लाम की चालों को समझें आप, कुरान से पीछा छुड़ाने की एक तदबीर यह है कि शान नुज़ूल पर बहुत ज्यादा जोर दिया जाए, यानी कहा जाए कि यह आयत फलां आलिम के बारे में नाज़िल हुई है, यह आयत फलां शख्स के बारे में नाज़िल हुई है। इससे फायदा यह होगा कि कुरान की हर आयत माजी के किसी गुजरे हुए वाक्य से जुड़ जाएगी, और बढ़ती हुई जिंदगी में रहनुमाई के लिए कुरान के पास कुछ नहीं है। जो आज हमारे सामने हालात हैं, जो आज हमारे सामने किरदार हैं, उससे मुतालिक ही नहीं रहेगी वो आयत। हर आदमी अपने लाशूर में यह समझेगा कि ये तो किसी बनी इसराइल के आलिम का तस्करा है, कोई हमारा तस्करा नहीं है, हमारी बात नहीं है। अगर बल्लम इब्ने बाऊर की बात होती तो कुरान को उसका नाम देने में क्या इतराज था, कुरान तो खुद नाम ले सकता था। मुफस्सिरीन किराम को ज़हमत करने की क्यों जरूरत पेश आई नाम लेने की, कुरान ने नाम क्यों नहीं लिया, कुरान को नाम से कुछ लेना देना नहीं है, कुरान तो उस मैसेज को देना चाहता है जो इन आयात के अंदर मौजूद है। हर वो किरदार जो क़यामत तक कहीं भी ऐसा हो जो अल्लाह की आयत को उतार फेंके चंद पैसों के बदले में, ये आयतें उसके लिए हैं, ये मिसाल उसके लिए है, ये किसी बल्लम इब्न बाऊर के लिए नहीं है। और कुरान की आयत को माजी का अफसाना जो लोग बनाना चाहते हैं और हाल से उसका पीछा छुड़ाना चाहते हैं, वही लोग हैं जो बात बात में शान नुज़ूल लेके दौड़ा करते हैं। शान नुज़ूल अगर डिपेंड है कुरान शान नुज़ूल के ऊपर, कैसी बेवकूफी की बात है। कुरान करीम का तो एक एक लफ्ज क़यामत तक के लिए है भाई, अगर क़यामत तक के लिए इसकी एक एक लफ्ज की हिफाजत अल्लाह ताला ने की है तो क्यों शान नुज़ूल की हिफाजत नहीं की अल्लाह ताला ने। एक ऐसी चीज पर डिपेंड है कुरान जो खुद महफूज नहीं है, जिसमें खुद इख्तिलाफ है, एक कुछ कह रहा है, दूसरा कुछ कह रहा है, तीसरा कुछ कह रहा है, उसके ऊपर वो कुरान डिपेंड है, इसके एक लफ्ज में शक नहीं। कुरान जो लारी बफी है, वो कुरान लारी बफी उस चीज पर डिपेंड है जिसमें हजारों शक हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, ऐसा हो नहीं सकता है। कुरान जमाने के साथ चलने वाली किताब है, ये माजी की कोई तोता मैना नहीं है, कोई किस्सा कहानी नहीं है जो किसी खास आलिम के बारे में नाजिल हुई, या किसी बल्लम इब्ने बाऊर के बारे में नहीं। कुरान ने नाम ही नहीं लिया है, उस आदमी की मिसाल है, आतैनाहु आयातिना, जिसको हम अपनी आयात अता करें, जिसको हम कुरान दें, जिसको हम किताब इलाही का इल्म दें, फंसलख मिन्हा, और फिर वो उतार फेंके उन आयतों को, ग्रहणा हो जाए, वत्तबाहु शैतान, और शैतान और अपनी ख्वाहिशात नफ्स को जो है वत्तबा हवा, वो अहमियत देने लगे। हर उस आदमी की मिसाल अल्लाह ताला दे रहा है
आगे चलकर और कितनी बरमहल मिसाल दे रहा है आपकी समझ में आएगी। तो ये एक मिसाल का तरीका और बलागत का कायदा होता है। जो लोग अरबी पढ़ते हैं वो जानते हैं कि जब कभी किसी चीज को, किसी मिसाल को, किसी वजूद को जो है कतई और यकीनी वजूद की शक्ल में पेश करना होता है तो उसके लिए सिले का इस्तेमाल, अल्लज़ी का इसमें मौसूल इसलिए इस्तेमाल किया जाता है, मारफा इसलिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि ये मालूम हो कि ये कोई जीता जागता वाकया है, कोई जीता जागता यानी ये किरदार सचमुच के हकीकी किरदार है, ये कोई फर्जी बात नहीं है। ये बताने के लिए जो है अल्लज़ी जो है इसमें मारफा इसलिए इस्तेमाल किया गया। अल्लज़ी आतैना हु आयातिना, जिसको हमने अपनी आयतें दी, जिसको हमने अपना कलाम अता किया, मालूम हुआ कि इल्म की हकीकी बुनियाद खुदा का कलाम है। अपनी आयात हमने अता की, इल्म हकीकी अता किया, इल्म हकीकी खुदा की आयात है। जो इल्म इन आयात में है, जो जो चीज इनमें है वही हकीकी इल्म है और इसके सिवा जो कुछ भी है वो ज़न और तखमीन है, वह इल्म नहीं है। कुरान की नज़दीक हमने उसको अपनी आयात अता की, कितना बड़ा करम हमने उसके ऊपर किया, कैसा बड़ा उपकार हमने उसके ऊपर किया। आयात अतैना आयातिना फन सलाखा मिनहा, लेकिन वो तो नंगा हो गया। इन सलाखा माना, इन सलाख कहते हैं कपड़े उतार फेंकने को, फन सलाखा मिनहा नंगा हो गया, यानी अपनी असल शख्सियत को दिखा दिया उसने, चार पैसों का लालच हुआ, कुरान की आयात की अजमत, अल्लाह के कलाम की आयात की अजमत को फरामोश कर दिया उसने। फन सलाखा मिनहा, कपड़े उतार फेंके, मालूम हुआ कि वो जो कुछ उसने नकाबे तकद्दस पहन रखा था कुरान का, वो तो खाली एक दिखाने भर का खिलाफ था, वो लोगों को दिखाने के लिए था, मुकद्दस लिबास था, जरा सी आंच आई नहीं कि लिबास उतार के असली शख्सियत सामने आ गई कि क्या है। चंद पैसों में फरोख्त हो गए, एक धौस के अंदर झुक गए, एक जाती ख्वाहिश के आगे अपने नफ्स को आगे रख लिया, तबा हवा, नफ्स को ज्यादा अहमियत दी, मैं को ज्यादा अहमियत दी कि मैं क्या हूँ। कुरान की आयात की कोई अहमियत न रही, उसकी कोई अहमियत न रही कि यह इल्म, ये कुरान की जो आयात है इसको लोगों तक पहुंचाना ये मेरा फर्ज अवली है, मैं इसके लिए, इस मिशन के लिए मबूस हुआ हूँ। एक बात जरा सी, एक मादी लालच, एक मादी फायदा, अपनी जात की अहमियत, वत्तबा हवा, अपने नफ्स की अहमियत इतनी दी कि उतार फेंका, फन सलाखा मिना, और मालूम हो गया कि असल शख्सियत क्या है। असल शख्सियत ये नहीं कि ये कुरान की आयात का आलिम है ये शख्स, बल्कि ये कि ये कुरान की आयात का सौदा कर रहा है, कुरान की आयात की आड़ में पैसे बना रहा है, कुरान की आयात की आड़ में अपनी शख्सियत बना रहा है, यही तो है। और जब शख्सियत के ऊपर आँच आई, जब पैसों के ऊपर आँच आई, तो फन सलाखा, कपड़े उतार फेंके उसने, जो लोगों के सामने नकाबे तकद्दुस थी वो उतार फेंक, वह तबाह हवा, और अपनी नस के पीछे लग गया, अपनी जात को बड़ी अहमियत, मेरी जात, मेरी चौधराहट, मेरा वखार, मेरा तकद्दुस, ये रहे दुनिया के सामने। कुरान करीम कह रहा है उस आदमी की मिसाल, वत्तबाहु शैतान, शैतान उसके पीछे लग गया। जूं ही उसने कपड़े उतारे, कुरान करीम के वो कपड़े, आयात इलाही के वो कपड़े, कुरान ने तो आयात इलाही के लफ्ज बोला है जो आम है तमाम बनी इसराइल के उलमा पर भी, तौरात पर भी, इंजील पर भी, और मैं चूंकि इस वक्त बोल रहा हूँ इसलिए मैं कुरान का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन आयात इलाही बोल रहा है कुरान करीम कि आयात इलाही का हामिल जो शख्स था, उसने उतार फेंकी अपनी आयात अल्लाह की, वह तबाह हवा, और अपनी ख्वाहिश रस के पीछे लग गया, फन सलाखा मिनहा, उतार फेंकी आयात, फत्तबाहु शैतान, तो शैतान उसके पीछे। कुरान की आयात जब तक रहती है इंसान के साथ, शैतान का हौसला नहीं होता कि वो पीछे लग जाए। जब आदमी उतार फेंकता है और अपने मकाम बुलंद को फरामोश कर देता है, कुरान की आयत की छांव रहे आदमी में, कुरान की आयत का अनवार रहे आदमी के साथ के ऊपर, शैतान की मजाल नहीं जो आदमी को गुमराह करता। लेकिन जो ही इससे हटता है जिक्र रहमान से, तो शैतान उसका दोस्त बन जाता है। कुरान करीम की दीगर आयत में भी बात कही गई, वमन याश अन जिक्र रहमान नुकय्यिज लहु शैतानन फहुव लहु करीन, जो अल्लाह के जिक्र को, आयत इलाही को फरामोश कर देता है, नुकय्यिज लहु शैतानन, हम किसी शैतान को उसके पीछे लगा देते हैं, वहु लहू करीन, तो वो उसका दोस्त बन जाता है। शैतान उसका दोस्त बन जाता है, उसको उल्टी सीधी पट्टी पढ़ाता है, उसको सही राह पर आने नहीं देता, फकाना मिनल गामीन, यहाँ तक कि उसको गुमराही के खड्ड में ले जाके फेंक देता है, नशेबों में। आयात इलाही से जो ही आदमी का रिश्ता टूटा, शैतान उससे अपना रिश्ता जोड़ लेता है, उसका हम नशीन हमसाज बन जाता है, उसको नशेबों में उठा के फेंक देता है, यहाँ तक कि वो गुमराह में जा पड़ता है, यहाँ तक वो मुखालिफिन हक के सफ में जाके खड़ा हो जाता है। कुरान करीम ये बता रहा है, यानी हामिलीन कुरान को बड़ा होशियार रहना चाहिए, बड़ा होशियार रहना चाहिए। जो लोग दावत है कुरान के अपने आप को हामिल कहते हों, उन्हें शैतान के हमले से बहुत होशियार रहना चाहिए। याद रखें, डाकू हमेशा हमला उस शख्स पर करता है जिसके पास माल और दौलत होती है, फकीरों पे हमला नहीं करता है वो, जिसके पास माल और दौलत नहीं उस पर हमला नहीं करता है वो। जो कुरान के हामिल है, जो ईमान के हामिल है, जो दीन के हामिल है, उन्हीं को शैतान से ज्यादा खतरा है बनिस्बत उनके जिनके पास ये दौलत नहीं। शैतान तो दौलतमंदों पर हमला करेगा, दौलत कुरान वालों पे हमला करेगा, दौलत ईमान वालों पे हमला करेगा, जो दुनिया के सामने हकदाई बन के जाएंगे, उन्हीं के दीन, ईमान और जमीन के फरोख के लिए सबसे पहले आगे आएगा, उन्हें बड़ा सख्त खतरे का सामना है, बड़े सख्त खतरे का सामना है, बिक जाएंगे,
या तो जंजीर की झंकार से बिक जाएंगे या सीमुदर के अंबार से बिक जाएंगे। बहुत मुश्किल है रहायत में जमा रहना, ये शहादत गए उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान, बहुत मुश्किल चीज है, ये बहुत मुश्किल बात है। कोई आदमी अगर यूं कहे कि मैं आयात इलाही का हामिल हूँ, ये इतना इतना सख्त जिम्मेदारी है जिसको निभाना आसान नहीं है। शैतान शैतान की जरूरत उसके पीछे पड़ जाती है, लोभ भी देती है, लालच भी देती है, धमका दे भी, परेशानी में भी डालती है। इन सारी चीजों के मुकाबले में नरम और गरम की आंच में न तपना और जमे रहना, ये बहुत बड़ा किरदार चाहता है। तो अल्लाह फरमा रहा है कि अगर आयत इलाही की छांव ना हो तो फतबाहु शैतान, शैतान पीछे लग जाते हैं, फिर फकाना मिनल गामीन, और खड्ड में उठाकर फेंक दे। वलौ शिना लरफअनाहु बिहा, अगर हम चाहें, अगर हम चाहते तो उस शख्स को जो तबाही के खड्ड में जा गिरा, लरफअनाहु बिहा, कुरान की आयत के जरिए आसमान की बुलंदियों पर बिठा दे। कौमें उठती हैं इससे, हुजूर अकदस इरशाद फरमाते हैं, इन अल्लाह यरफाउ बिहादल किताब अक्वामन वयज़ऊ बिही आखरीन, खुदा इस किताब के जरिए न जाने कितनी कौमों को आसमान पर बिठाएगा और न जाने कितनों को तबाही के खड्ड में गिराएगा। कुरान वो किताब इलाही है, हम चाहते तो इसके जरिए तुम्हें रफातों का आसमान अता करते, तुम्हारी रूह अकल की मेराज पाती, तुम्हारा दिल अकल की मेराज पाता, तुम्हारे जमीर, तुम्हारे एहसास और तुम्हारे शऊर को बुलंदियां और अजमतें मिलती, लेकिन तुमने जमीन के जलील मकासिद की खातिर उन रफातों को फरामोश किया। वलाकिन नहु अखलदा इला लर्द, वलौशी ना लरफअनाहु बिहा, वलाकिन नहु अखलदा इला लर्द, हम चाहते तो इस शख्स को जो आयात इलाही का निगहबान और हामिल था और जिसने सौदा कर लिया दुनिया से आयात इलाही का, हम अगर चाहते तो इसको बुलंदियों के आसमान पर बिठाते, लेकिन ये तो जमीन की पस्तियों में घुस गया। वलाकिन नहु अखलदा इला लर्द, जमीन की पस्तियों में घुस गया। अखलदा इला लर्द, जमीन, जमीन से चिपक गया, अखलदा चिपक गया जमीन से, जमीन ही से तो सारी चीजें निकलती हैं, सारे मफादात जमीन से निकलते हैं, हर पैदावार, हर कान, हर मैदान, हर चीज जो दुनिया में नजर आ रही है वो जमीन से निकलती है, मादी मफादात पूरे जमीन से निकलते हैं। मतलब ये वो आदमी मादी मफादात के पीछे पड़ गया, वो रफतें छोड़ दी जो खुदा के यहाँ उसकी मुंतजिर थी, जमीन की चीजें पसंद कर ली, गैरों के दरबार में हाजिरी देने लगे, अइम्मा मसाजिद जो है उनसे तनख्वाहें बढ़वाने लगे, आयत इलाही को फरामोश करके अपने चेहरे मार्केट में बेचने लगे, उलमा जो है अपने अमामे और साफों के पैसे बनाने लगे। चाहते तो बुलंद भी हो सकते थे, अल्लाह की रजामंदियां भी पा सकते थे, खुदा के रसूल की मोहब्बतें भी पा सकते थे, लेकिन बहुत सस्ती कीमत पर बेच दिया अपनी सारी चीजों, कोई न रहा, हर चीज बेच दी, कुरान की आयतें भेज दी, हदीस के हवाले बेच दिए, तारीख इस्लाम बेच दी। उसूलों की मजलूमियत कौन पूछे, किसे इसकी फुर्सत, कि इस कर्बला में इमामों का खून दर बदर बिक रहा है, रसूलों के नक्शे कदम बिक रहे। मेरी एक मस्जिद है अब तक फरोजा, सो कब तक के बुझने को है शम ईमा, मेरा एक जामे सफाली बचा है, सो क्या है कि सब जामे जम बिक चुके। सारे लोग जो हैं अपनी कीमत लगाने के लिए खड़े हैं मार्केट में, कोई यहाँ कोई वहां, कोई देश में बिक रहा है, कोई परदेश में बिक रहा है, भीख के कूड़े लगा रखे लाइन से हर एक ने। तो ये अल्लाह फरमा रहा है कि क्या जलील मकासिद की खातिर तुमने कुरान की आयत और कुरान के अनवार का तुमने सौदा किया, इल्मे इलाही का अपने किरदार का तुमने सौदा किया। हम चाहते तो हम तुम्हें अजमतें बख्शते, बुलंदियां बख्शते, लेकिन तुमने तो जमीन की पस्तियों को पसंद किया, वत्तबा हवा, और ख्वाहिश नफ्स के पीछे लग गए, दुनिया के मफादात के पीछे लग गए। फमसलहु कमसलिल कल, ऐसे शख्स की मिसाल तो ऐसी है जैसे कोई कुत्ता होता है, कुरान करीम कह रहा है कोई कुत्ता होता है, कुरान खुद कह रहा है किसी एक आदमी की मिसाल नहीं है। हमारे मुफस्सिर बिलाज परेशान थे कि बलवी बाउर के बारे में है ये, कि उमय्या इब्न मिसल के बारे में है ये, कि सहाबा के बारे में है ये, किसके बारे में है। कुरान तो खुद कह रहा है ज़ालिका मसलुल क़ौमिल लज़ीना कज़्ज़बू भी आया थी ना, किसी एक आदमी की मिसाल नहीं, ज़ालिका मसलुल क़ौमिल लज़ीना कज़्ज़बू भी आया थी ना, ये किसी एक आदमी की मिसाल नहीं, ये तो हर उस शख्स की मिसाल है जो हमारी आयत को झुठलाता है। कुरान तो खुद कह रहा है, इसी आयत में कह रहा है ज़ालिका मसलुल क़ौमिल लज़ीना कज़्ज़बू भी आया थी ना, और आगे कह रहा है सा मसलुल क़ौमिल लज़ीना कज़्ज़बू भी आया थी ना, एक आदमी को एक आदमी फिट करने की जरूरत क्या है इस आयत को। कुरान तो खुद कह रहा है, सामने मौजूद है, उसके सियाक में मौजूद है, उसके सबाक में मौजूद है ये सारी बात। तो अल्लाह ने मिसाल दी कि तो कुत्ता है वो शख्स, कुत्ता कितनी भी चीजें खाए, कितनी भी नेमतें खाए, जमीन सूंघता वही चलता है कि कोई हड्डी बोटी नहीं जाए। कुत्ते का किरदार क्या है, कितनी बरमहल, कितनी परफेक्ट मिसाल दी अल्लाह तबारक तआला ने। वो आदमी जो लज्जात दुनिया के पीछे है, जो ख्वाहिशात नफ्स के पीछे है, जिसके सामने आला मकासिद कुछ नहीं है, जिसके सामने खुदा की रजामंदी और अपने रसूल की मोहब्बत कोई चीज नहीं है, बस दुनिया में जलील टुकड़े कुछ मिल जाए, गिलाजत भरे, यही उसकी रफा, तो यही उसकी मेराज है सारी की सारी। तो कुरान करीम कितनी परफेक्ट मिसाल दे रहा है, कुत्ता है वो शख्स। हम भी उर्दू में कहते हैं दुनिया का कुत्ता, इसलिए कहते हैं कुत्ता, कुत्ता, कुत्ते का किरदार क्या है, और वो सारे किरदार शख्स में है कि नहीं।
अल्लाह अल्लाह की आयत को छोड़कर आदमी कुत्ता ही बन जाता है। जमीन में झांकता है कि कोई हड्डी मिल जाए, कोई गोटी मिल जाए, कोई अगर पत्थर भी मारे तो यही समझता है कि लुकमा फेंका किसी ने, पत्थर को भी दांतों से पकड़ने लगता है, नहीं समझता जिल्लत क्या है, इज्जत क्या है, कोई धुतकारे, कोई डंडा मारे तो भी उसको जो है रोटी समझ के उसकी तरफ लपकता है। यही तो कुत्ते की किरदार है। कितना ही बड़ा जानवर, कितना ही बड़ा गोश्त का टुकड़ा मिल जाए, सारा खुद खा लेना चाहता है। यही तो कुत्ते का किरदार है, दूसरे को बांटना नहीं चाहता। जिंदगी के सारे आजा, जितने भी जिस्म के आजा हैं, सिर्फ जिंसी आजा ही से दिलचस्पी लेता है और किसी चीज से नहीं लेता, वही तो कुत्ता है। और किसे कहते हैं कुत्ता? अल्लाह की आयात को छोड़ने के बाद आदमी यही तो हो जाता है। पेट मकसद हयात, मकसद हयात मतमह नजर बस पेट, हर चीज को कुत्ता अपनी आंख से कुछ नहीं देखता है, उसके रहबर उसकी नाक होती है बस, आंख कुछ नहीं है, नाक जहां खाने की खुशबू आ जाए वहीं मुंह मारता है, वो खाने की खुशबू सूंघता फिरता है, कहीं लुकमा इताम, कहीं रोटी का एक टुकड़ा, कहीं से बोटी, कहीं से खाने की कोई चीज मिल जाए, यह है उसका किरदार जो आयत इलाही को फरामोश कर रहा है। मिल जाए किसी की भीख, जरा सी खैरात, उस खैरात की तलाश में सूंघता फिरता है जमीन, अखलदा इल्लल्लाह, कुत्ता है। पेट जिंदगी की हर चीज किसी रवैये से लेना देना नहीं, डांटिए तो, फिटकारिए तो, मारिए तब, उसके सामने फेंकिए आप अगर मक्खन और टोस्ट फेंकी है तो दौड़ता है, और ईंट मारी है तो दौड़ता है, हर चीज को खाने ही की चीज समझता है। उसका मतलब मतमई नजर दुनिया में हर चीज सिर्फ पेट है बस, गोया मार्क्स है कुत्ता, मार्क्स, मार्क्स भी तो हर चीज को पेट ही समझता है, पेट, हर चीज पेट है दुनिया में, केमिस्टों के नजदीक दुनिया में हर चीज पेट है बस। लड़ाइयां हुई तो पेट के लिए हुई, बादशाहतों मजदूरों में जंग हुई तो पेट की खातिर हुई, दुनिया में रिश्ते कायम हुए तो पेट की खातिर हुए, मार्क्स हर चीज को पेट की नजर से देखता है। तो आदमी कुत्ता जो है मार्क्स बन जाता है, हर चीज को पेट की नजर से देखता है, और अगर कितनी ही बड़ी बोटी उसके सामने पड़ी हो, अकेला खुद खाना चाहता है, जैसा सरमायेदार होते हैं, सरमायेदार यही तो कहता है, कैपिटलिस्ट यही तो कहता है, हमें ज्यादा से ज्यादा कमाने का हक होना चाहिए, सारी दौलत पर कब्जा कर लेने का हमें हक होना चाहिए, यही तो कुत्ते का भी नजरिया है कि सारी दौलत मेरी हो जाए। तो कुत्ता कम्युनिस्ट है क्योंकि पेट उसका नजरिया है, और कुत्ता कैपिटलिस्ट है क्योंकि सब कुछ खुद खा लेना चाहता है। और कुत्ते को जिस्म में सिर्फ चाहिए जिंसी आजा, तो कुत्ता मैं कहता हूँ प्राइड भी है कि उस जिस जिंदगी को जिस के नुक्ते नजर से देखता है। आदमी जब आयत इलाही को भूलता है तो वो मार्क्स बन जाता है, वो कैपिटलिस्ट बन जाता है, वो प्राइड बन जाता है, वो सिर्फ जिस बन जाता है, वो सिर्फ पेट बन जाता है, वो सिर्फ ख्वाहिश नफ्स बन जाता है। यही तो मतलब हुआ। कुरान करीम कितनी परफेक्ट मिसाल दे रहा है। वो आदमी कुत्ता है जिसने अल्लाह के आयात को फरामोश करके जिंदगी के आला मकासिद को फरामोश किया, और जिंदगी के जलील मकासिद को अपना मतमई नजर बनाया, महज भीख के निवाले, महज टुकड़े खाने को मिल जाएं, चाहे कितने ही धुतकारें, चाहे कितना ही गालियां कोई बके, पेट भरा है तो मांग रहे हैं, खाली है तो मांग रहे हैं, हर हाल में कुत्ता हांफता ही रहता है, पेट भर जाए। मालिकों के जो है कुत्ते बैठे हैं मखमली गद्दों पे बैठते हैं, मक्खन तोस खाते हैं, शाही टुकड़े तनावुल करते हैं, गाड़ी के अंदर मालिक के साथ बैठते हैं और बाहर निकाल के वही जबान निकाल के लबलबाते फिरते हैं, पेट भरता नहीं, नियत भरती नहीं है, हर वक्त मांगते ही रहते हैं। यही दुनिया के कुत्तों का हाल है, जिन्होंने सब कुछ इस दुनिया की लज्जात को समझा है, जिनके सामने आने वाली जिंदगी का कोई तसव्वुर नहीं है, जो नहीं जानते कि अल्लाह के सामने हमें अपनी कोशिशों का इनाम लेना है, उनके लिए अपनी जात ही सब कुछ है, जो अपनी जात को अहमियत देते हैं, जो आने वाली जिंदगी में अल्लाह के इनामात की कोई अहमियत नहीं देते, जो दुनिया में खुदाई तआला के अहकाम की कोई अहमियत नहीं देते, वो सिर्फ कुत्ते ही तो बन जाते हैं। कभी गौर तो करें अपनी हालत के ऊपर, जिस के बंदे बन जाते हैं, पेट के बंदे बन जाते हैं, मार्क्स हो जाते हैं, फ्राइड हो जाते हैं, इंसान नहीं रहते, इंसान नहीं रहते, कुत्ते बन जाते हैं। फमसलहू कमसली कल, वो तो कुत्ते की तरह हो जाते हैं। इन तहमिल अलैहि यलहस, उन पर डंडा उठाइए तो हांफते हैं, और तत्रुक हुई यलहस, छोड़ दो तो हांफते हैं। मुसीबतें पड़ जाएं, बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ने फरमाया, वबलवनाहुम बिलहसनाति वस्सैयात लअल्लहुम यरजिऊन, उन पर हमने मुसीबतें डाली कि हमारी तरफ लौटे तो न लौटे, हमने उन पर अच्छे हाल डाले कि हमारी तरफ लौटे तब न लौटे। मुसीबत में सब्र नहीं किया, अच्छे हालत में शुक्र नहीं किया, कभी हमारी याद नहीं आई। हम तो इसलिए डालते हैं अच्छे हालात कि हम याद आए लोगों को, हमारा अल्लाह है जिसने हमें सब कुछ दिया। हम तो इसलिए डालते हैं बुरे हालात ताकि हम याद आए लोगों को, ए अल्लाह ये मुसीबत हमसे तू दूर कर दे, मुसीबत हमें अल्लाह को याद दिलाए, अच्छे हाल हमें अल्लाह को याद दिलाए। हसनात और सयाद दोनों इसलिए होते हैं, लेकिन जो कौम कुत्ता बन जाती है उस पर बुरे हाल पड़ते हैं तो हाय हाय करती है, दे दो हमें कुछ खाने के लिए, अच्छे हाल पड़े तो हाय हाय करती है और लाओ हमें खाने के। इन तत्रुक हुई अलहस, इन तहमिल अलही अलहस, ओ तत्रुक हुई अलहस, डंडा मारो तो हांफते हैं, छोड़ दो तो हांफते हैं, हर वक्त जबान जो है लालच की दराज ही रहती है। कुत्ते हो जाते हैं पर जो शिकम के बंदे हो जाते हैं, ख्वाहिशात नफ्स के बंदे हो जाते हैं, आयत इलाही की अजमत को फरामोश कर देते हैं। इन तहमिल अलैहि अलहस
او تترکو یلحظ ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا, یہ مثال ہے اس قوم کی جو ہماری آیات میں جھٹلا. ایک فرد کی مثال نہیں, قرآن کریم نے تو خود کلیئر کر دیا. میں آپ کو بہت بار بتا چکا ہوں قرآن وہ کتاب ہے کہ اس میں غلط بات آ ہی نہیں سکتی. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ, غلط بات آپ کہیں گے قرآن خود پکڑ لے گا, خود چیک کر لے گا. القرآن یفسر بعضہ بعضا, قرآن اپنی تفسیر خود کر دیتا ہے, خود بتا دیتا ہے اپنے معنی اور اپنے مطلب کیا ہے. ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا, یہ مثال ہے اس قوم کی اے رسول جو ہماری آیتیں چھٹلا دیتے ہیں, زندگی میں ان پر عمل درآمد نہیں کرتے. وہ مقامی انسانیت کو چھوڑ بیٹھتے ہیں, وہ کتوں کے مقام پر آ جاتے ہیں, وہ اپنے شرف کو بھول جاتے ہیں, وہ صرف بندہ حرص و آس بن جاتے ہیں, وہ ایک لقمے کے لالچ میں مار پیٹ گالیاں جوتے سب کچھ برداشت کر لیتے ہیں. آقاؤں سے ملنے والی بھیک کی ہڈی ان کے منتظر رہتے ہیں, چاہے اس کے بدلے کتنی جوتیاں ان کے سروں پر تڑا تڑ پڑ جائیں لیکن اس سے کوئی احساس نہیں ہوتا. ذلت کا لقمہ یا عزت کا لقمہ یہ وہ نہیں دیکھتے ہیں, یہ نہیں دیکھتے ہیں جو ہماری آیات کی عظمت فراموش کرتے ہیں, وہ اسی پستی میں جا کر گرتے ہیں. ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا فاقصص القصص لعلهم يتفکرون, یہ تذکرہ ان کو سناتے رہیے تاکہ وہ سوچیں, کچھ سوچیں کہاں کھڑے ہیں, کس مقام پر کھڑے ہیں. ساء مثلا القوم الذین کذبوا بآیاتنا, بہت بری مثال ہے اس قوم کی, یہ بہت بری مثال ہے اس قوم کی جو ہماری آیات کو جھٹلاتی ہے. وہ کتا بن جاتی ہے, وہ انسان نہیں رہتی, وہ اشرف المخلوقات نہیں رہتی, وہ افضل المخلوقات بن جاتی. وَأَنفُسَهُمْ كَانُوا يَظْلِمُونَ, اور ایسے لوگ در حقیقت خود اپنے پر ظلم کرتے ہیں, اپنا بگاڑتے ہیں, اپنا نقصان کرتے ہیں. ایسی قومیں اللہ کے دین کا یا اللہ کا کچھ نہیں بگاڑا کرتے. أَنفُسَهُمْ كَانُوا يَظْلِمُونَ, وہ خود ہی تاریخ کے کوڑے دان میں پھینک دیے جاتے ہیں, اس کے بعد انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہو. جو قومیں اللہ کی بتائی ہوئی راہ ہدایت سے منحرف ہوتی ہیں وہ تاریخ کے کوڑے دان میں پھینک دی جاتی ہیں, انہیں پھر زندہ کرنے والے کوئی طاقت تاریخ موڑتی نہیں, وہ اپنے خود نقصان کرتے ہیں. ساء مثل قوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي, بہت ہیں یہ حرص و حوث کے پھندے, بہت ہی طاقتور ہیں یہ لالچ کے پھندے, یہ دھوس کے پھندے, یہ سازشوں کے پھندے, یہ بہت طاقتور ہیں, اور ان پھندوں کے مقابلے میں اللہ کی راہ ہدایت پر چل سکنا یہ بہت بڑی توفیق کا کام ہے. جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے اسی کے پیر جمے رہتے ہیں. من يهد الله فهو المهتدي, جس کو خدا ہی ہدایت دیتا ہے وہی ہدایت پاتا ہے. وَمَنْ يُزْلِلْ, اور جس کو اللہ گمراہ کر دیتا ہے, فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, وہ لوگ گھاٹے میں رہتے ہیں. جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے وہ فائدے میں رہتے ہیں, یہ اللہ نے نہیں کہا, بس یہ کہا جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے وہ ہدایت پر رہتے ہیں. مَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ, وَمَنْ يُزْلِلْ, اور جس کو اللہ گمراہ کرتا ہے وہ گھاٹے میں رہتے ہیں, فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. کہنا یہ چاہیے تھا کہ جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے وہ فائدے میں رہتے ہیں, اور جس کو اللہ گمراہ کرتا ہے وہ گھاٹے میں رہتے ہیں, لیکن جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے وہ ہدایت میں رہتے ہیں. کہ ہدایت سے بڑا کوئی فائدہ ہے ہی نہیں, ہدایت تو اپنے آپ میں خود ایک فائدہ ہے, وہاں کسی فائدے کے تذکرے کی ضرورت نہیں. ہدایت جو خدا نے دی ہے آپ کو, یہ تو اس کی عطا ہے, یہ تو دیا ہے اس نے آپ کو, یہ عطا ہی تو ہے, کوئی آپ اپنے آپ ہدایت لیا ہے, یہ خدا کی توفیق ہی تو ہے. جزاء من ربك عطاء حسابا, قرآن کریم کہتا ہے جنت میں جو کچھ نعمتیں تم کو ملیں گی وہ جزا ہوں گی, یقیناً جزا ہوں گی, لیکن وہ عطا ہیں اللہ نے فرمایا, وہ بدلہ نہیں وہ انعام ہیں اللہ نے فرمایا. بدلہ سمجھ رہے ہو تم اپنے نیک اعمال کا, یقیناً بدلہ ہے, جزاء من ربک, تمہارے رب کی طرف سے بدلہ ہے, لیکن بدلہ کہاں, عطا ہیں, عطا ان حسابا, کیونکہ جس ہدایت کے نتیجے میں وہ سارے انعامات ملے, وہ ہدایت تو خود خدا کا عطیہ تھی, وہ کوئی تم نے اپنا پوری حاصل کی, وہ ہدایت جس کے نتیجے میں, جس کی جزا میں, جس کے بدلے میں تم کو جنتیں مل گئیں, خود وہ ہدایت تو اللہ کی عطا تھی, وہ تو کسی چیز کا بدلہ نہیں تھی. اگر اللہ کے سامنے ہماری پیشانی جھکتی ہے, اگر اللہ کے آگے ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں, کوئی ہمارا عمل تھوڑی ہے, یہ تو خدا کا کرم و احسان ہے کہ اس نے ہمارے ہاتھوں کو یہ توفیق عطا فرمائی, ہماری زبان کو یہ توفیق عطا فرمائی, ہمارے سر کو یہ توفیق عطا فرمائی کہ اس کے دربار میں جھک سکے. منت منہ کی خدمت سلطان ہمیں کنی, منت شناس ہزو کہ بخدمت گزار. یہ احسان مت کرو کہ تم بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو, یہ احسان مت جتاؤ کہ تم بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو, بادشاہ کے یہاں ملازم ہو, بلکہ یہ شکر مانو کہ بادشاہ نے تم کو اپنا ملازم رکھ لیا, یہ شکر مانو. یہ کیا احسان کہ میں اللہ کے لیے بڑی نمازیں پڑھتا ہوں, کہ اللہ کے لیے بڑے بڑے صدقات و خیرات کرتا ہوں, یہ خدا پر احسان منانے کی بات نہیں ہے, یہ تو خدا کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں یہ توفیق دی. یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم من ہداکم للایمان, یہ لوگ اے رسول آپ کے سامنے یہ احسان جتاتے ہیں کہ ہم اسلام لے آئے. حضور سے فرمایا گیا یمنون علیک ان اسلموا,
ये एहसान जताते हैं कि हम मुसलमान हो गए। कुल्ला तमन्नू अलैया इस्लामकुम, आप इनसे कह दीजिए मेरे ऊपर अपने मुसलमान होने का कोई एहसान मत जताओ। बलिल्लाहु यमन्नु अलैकुम मन हदाकुम लिलईमान, ये तो खुदा का एहसान है कि उसने तुमको हिदायत अता की, तो खुदा का एहसान है। अगर कलमा हक कहने की तौफीक हमको मिलती है, अल्लाह के हुजूर चार आंसू बहाने की तौफीक हमें मिलती है, तो ये उसका करम और एहसान है, ये उसकी आता है, और उसके बदले जो कुछ जन्नतें हमको मिलती हैं, ये जजा आप कहने को कह लें, बदला क्या बदला है, वो तो अल्लाह की आता है, अल्लाह की आता है। तो इसलिए अल्लाह ने यहाँ नहीं फरमाया, फरमाया जिसको अल्लाह हिदायत देता है वही हिदायत पर होता है, उसको हम कुछ देते हैं कुछ इनाम देते हैं ये कुछ नहीं कहा, और जो गुमराह होता है वो घाटे में। वमन युज़लिल फ़ौलाइका ख़ासिरून, रही ये बात कि जब अल्लाह ही गुमराह करता है और अल्लाह ही हिदायत देता है तो फिर हम क्यों पकड़े जाते हैं, इसका सवाल के जवाब में कई दफा आपको दर्श में दे चुका हूँ और कई बार रिपीट करने की जरूरत नहीं, कई दफा इसका जवाब आपके सामने आ चुका है कि ये कुरान करीम का एक अंदाज है। हम अल्लाह की हिदायत और अल्लाह की जलालत का मुस्तहिक अपने इरादे की तयीन के जरिए खुद बनाते हैं, हम जैसा इरादा करते हैं खुदा ताला उसी राह की सहूलत हमको अता फरमाता है, जिस राह पर चलने का महद करते हैं खुदा ताला उसी राह की सहूलत हमको दे देता है और उस फेर को अपनी तरफ महसूस फरमा लेता है, क्योंकि सब कुछ मशीयत इलाही के तहत है। तो तफसील से ये बात मैं आपको ये नुकता कई दफा समझा चुका हूँ, तो ये चीज है। अब इसकी रोशनी में आप समझें कि अल्लाह की आयात का हामिल बनना कोई आसान काम नहीं, अल्लाह की आयात कुरान करीम का दर्श देना, ये दावा करना कि हम दर्श कुरान दे रहे हैं या लोगों तक कुरान का पैगाम पहुंचाना चाहते हैं, ये कोई आसान बात नहीं। खासतौर से मैं अपने हल्का दर्श कुरान के लोगों से कहूंगा कि इस जिम्मेदारी को महसूस करें, ये बहुत नाजुक जिम्मेदारी, बहुत जल्दी फरोख्त हो जाते हैं लोग, बहुत जल्दी दबाव में आ जाते हैं लोग, कलमाए हक को बुलंद करने वाले बहुत जल्द उनके इखलास का सौदा कर लेता है शैतान, शैतान जो है किस्मत गुमराह कर ले, शैतान जो है किस्मत आपके पैर राह से बिछला दे, आपको दुनिया से तो कोई कीमत नहीं लेनी है अपने जज्बों की, लेकिन अल्लाह से भरने इतना बड़ा गुना हो जाएगा कि इससे तो बेहतर यह है कि इस कुरान की तबलीग और इशाअत से हाथ उठा लें तो बेहतर, क्योंकि कुरान करीम का जो वबाल है कुरान हुज्जतुल्लाह अलैकुम निशान फरमाया, कुरान या तो तुम्हारा साथी बन जाएगा हुज्जतुल्लाह या तो तुम्हारा वकील बन जाएगा कुरान औ अलैक, नहीं तो फिर तुम्हारे खिलाफ वकील बन जाएगा, ये नहीं कि न्यूट्रल रह जाएगा कुरान, दो ही बातें हैं, अगर कुरान के साथ आओगे या तो कुरान तुम्हारा वकील बनेगा या फिर तुम्हारे खिलाफ वकील बनेगा, कुरान जिसके खिलाफ वकील बन जाए उसके उसके अल्लाह के सामने जो है कामयाब होने के कोई इम्कान नहीं, कोई इम्कान नहीं है। तो कुरान करीम को अगर लगाया है तो अपने दिल और अपने ईमान अपने जज्बों की बड़ी हिफाजत करना हो, बहुत हिफाजत करना, अल्लाह की रहमत पर भरोसा करना हो, हमारे पास तो कोई जुब्बा और कबाब ही नहीं है जो हमको बचा ले, हमें तो अल्लाह की चादर रहमत का सहारा है, अगर वो भी हमारे साथ न रहे तो कौन हमको बचाए, अगर उसकी इखलास अगर इखलास से भी हम महरूम हो जाएं तो कोई ऐसे चेहरे भी नहीं हमारे पास जो अल्लाह में कहां बरसवा लें हम अपने आप, कोई ऐसे मुकद्दस चेहरे भी नहीं है, न कोई जुब्बा है न कोई कबा है न कोई रुमाल है, अल्लाह की चादर रहमत हमको न ढांपे तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे। इखलास बहुत बड़ी चीज, ये पैदा करना होगी, अपने जात को माइनस करना होगा, नफ्स को माइनस करना होगा, ये आयात कितनी बड़ी इबरत कितनी बड़ी वईद है, कितनी बड़ी वईद है, अल्लाह ताला जो है हमारे दिलों को इखलास अता फरमाए और अपने कलमे हक को इशाअत करने का जज्बा और हौसला हमें अता करे। कोई सवाल अगर इसके बारे में